हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लास्ट नाइट स्टडीज़ में। आज हम बात करेंगे राजस्थान हाईकोर्ट के एलडीसी एग्ज़ाम के टाइपिंग टेस्ट की। जैसा कि हमने हमारे पिछले वीडियो में राजस्थान हाईकोर्ट के एलडीसी एग्ज़ाम की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में डिस्कस किया था, तो बहुत से कैंडिडेट्स के सवाल थे कि इसका टाइपिंग टेस्ट कैसा होगा, कौन सी लैंग्वेजेस में होगा, उसका पैटर्न क्या होगा और उसमें हमें कितना वक्त मिलेगा। तो आज हम इसी टाइपिंग टेस्ट की डिटेल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके सवाल, सजेशंस, फीडबैक हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आइए हम शुरू करते हैं हमारा वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं हम इसके एग्ज़ाम लैंग्वेज की। तो दोस्तों, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। जब आप टाइपिंग टेस्ट के लिए टेस्ट सेंटर पे जाएंगे तो वहाँ पे आपसे पहले ही पूछ लिया जाएगा कि आप एग्ज़ाम कौन सी लैंग्वेज में देना चाहते हैं, हिंदी या इंग्लिश। अगर आप हिंदी चुनते हैं तो आपका पूरा एग्ज़ाम हिंदी में होगा, अगर आप इंग्लिश चुनते हैं तो आपका पूरा एग्ज़ाम इंग्लिश में होगा। फिर आइए बात करते हैं हम इसके एग्ज़ाम पैटर्न की। तो इसके एग्ज़ाम पैटर्न में दो पार्ट्स हैं। पार्ट 1 में होगा टाइपिंग का स्पीड टेस्ट और पार्ट 2 में होगा इसका एफिशिएंसी टेस्ट। अब पार्ट 1 में बात करें स्पीड टेस्ट की, तो स्पीड टेस्ट के लिए आपको दिए जाएंगे टोटल 10 मिनट। इसमें आपके दोस्तों याद रहे मिनिमम स्पीड 27 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके एग्ज़ाम फॉर्मेट की। तो इसके एग्ज़ाम में आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा, आपको जस्ट वो देख के एज इट इज़ टाइप करना है पूरा पैराग्राफ कम से कम वक्त में। और एक बात याद है दोस्तों, मैंने यहाँ पे जैसे मेंशन की है कि स्पीड टेस्ट के दौरान बैक स्पेस की आपको डिसेबल कर दी जाएगी, यानी आप कोई भी वर्ड लिख के उसे करेक्ट नहीं कर सकते हैं। अब बात करें इसके पार्ट 2 की एफिशिएंसी टेस्ट की, तो इसके लिए भी आपको 10 मिनट मिलेंगे। इसका फॉर्मेट में पहला होगा लेटर फॉर्मेटिंग। कोई भी लेटर, पैराग्राफ कुछ भी दे दिया जाएगा, उसको आपको फॉर्मेट करके बताना है। जैसे उसकी डेट लेफ़्ट शिफ्ट कर दी गई है तो उसको राइट में करना है, उसके फ़ॉन्ट सही करने हैं। अगर नीचे एड्रेस लेफ़्ट साइड में नहीं है, सेंटर में है, तो उसको लेफ़्ट साइड में करना। इसके इसी के स्टेप 2 में आएगा पैराग्राफ एडिटिंग, जिसमें वर्ड्स को इटैलिक बोल्ड करने कह दिया, अंडरलाइनिंग, उसके पेज मार्जिनिंग ठीक नहीं है, ऊपर और नीचे है जो हेडर और फुटर की स्पेस होती है वो सही नहीं है, लेफ़्ट अलाइनमेंट, राइट अलाइनमेंट, सेंटर अलाइनमेंट, ये सब इसमें आएगा। थर्ड इसका है एडिटिंग इन एक्सेल शीट। आपको एक एक्सेल शीट दे दी जाएगी जिसमें आपको कह सकते हैं कि रो डिलीट करनी है, थर्ड रो डिलीट कर दो, सेकंड कॉलम डिलीट कर दो, एक स्टूडेंट्स के मार्क्स दिए हुए हैं तो इसको टोटल कर दो, कोई गिवन एंट्री है तो उसको अपडेट कर दो, और बेसिक एक्सेल्स के फॉर्मूला। तो ये थी दोस्तों टाइपिंग टेस्ट की सारी जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपके क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट करिए, मैं कोशिश करूँगा उनके जवाब दे सकूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल लास्ट नाइट स्टडीज़।